कफा डोमिनेटेड पर्सन को एंड में उसी प्राणायाम से एंड करना चाहिए जो थोड़ा सा हीट जनरेट करे, रिलैक्सेशन वाले प्राणायाम से बिल्कुल नहीं। कफा डोमिनेटेड पर्सन को अपने लेफ्ट ब्रेन को एक्टिव करके ही एंड करना चाहिए। मींस कि वो प्राणायाम एंड में करे जो लेफ्ट ब्रेन को एक्टिव करे, एक्शन मोड पे करके वो छोड़ दे। जैसे राइट टू राइट नॉस्ट्रल ब्रीदिंग, राइट टू लेफ्ट नॉस्ट्रल ब्रीदिंग, इससे एंड कर दे कफा डोमिनेटेड पर्सन। जो कफ की प्रकृति के लोग हैं, यदि इससे एंड करते हैं तो उनकी दिन भर की एनर्जी बनी रहेगी और कफ नहीं प्रोड्यूस कर पाएगा, और कफ जो अंदर है वो बाहर निकाल सकता है और सारे विकार को खत्म कर सकता है। तो स्टार्टिंग कपालभाति और एंड में राइट टू राइट नॉस्ट्रल ब्रीदिंग या राइट टू लेफ्ट नॉस्ट्रल ब्रीदिंग, ये डिसाइड कर लो। और ध्यान दो, इनहेल विद एफर्ट और एक्सेल विदाउट एफर्ट एंड में। शुरुआत में कपालभाति आप जानते ही हैं, तो इस सिस्टम का अगर प्रयोग करके चलेंगे तो बहुत बेहतर होगा कफ से संबंधित कफ प्रकृति के लोगों के लिए।